ये ब्रियो के खत्म, बुशिंग चल सकती थी, बाकी ये हालत है इसकी। किसी ने बफर डाले थे, 1 नंबर काम किया था। इधर का भी ऐसी हाल है। ये नया शॉकर डलते हुए, नए ब्रेक पैड, नए होंडा के बैलेंस प्लॉट के विश, पूरा होंडा के ही पूरे कंप्लीट लगा रहा था। ये बाकी सब पड़ा हुआ और ये काम चलते हुए।